तो यही रीज़न है कि एमसीयू को 5 वोल्टेज नहीं मिल रहा है। जो हमारे डायग्राम के हिसाब से यहाँ पर 5 वोल्टेज चाहिए। जब ये ऑटो कपलर ऑफ रहेगा वो कंडीशन में यहाँ पर ये पुल अप रजिस्टर के ज़रिए ये 5 वोल्टेज चाहिए हमें, पुल अप 5 वोल्टेज। ठीक है। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम इन एल्पेन पीसीबी सॉल्यूशन। तो ये एक डाइकिन कंपनी का पीसीबी बोर्ड है जो कि हमारे पास आया है रिपेयरिंग के लिए। और इसके अंदर प्रॉब्लम ये आ रही है कि इसके अंदर आउटडोर की मोटर थोड़ी देर चल रही है बट कंप्रेसर स्टार्ट नहीं हो रहा है। और ये मॉडल डाइकिन का ओल्ड मॉडल है जिसके अंदर कंप्रेसर में 4 वायर आ रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं यू वी डब्ल्यू और ये के कॉमन वायर है। तो ये 4 वायर का इसके अंदर कंप्रेसर लगता है। और ये मॉडल के अंदर अभी सिर्फ आउटडोर की मोटर चल रही है और कंप्रेसर इसके अंदर स्टार्ट नहीं हो रहा है। हमने इसके अंदर इंडोर आउटडोर कनेक्ट कर दिया है। ये हमारा इंडोर है, इंडोर की मोटर है, आउटडोर की मोटर है और ये हमारा कंप्रेसर भी लगा दिया है। सारा का सारा कनेक्शन कर दिया है हमने। अभी इसको हम पावर सप्लाई ऑन करेंगे और देखते हैं कि इसके अंदर कंप्रेसर स्टार्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। कस्टमर का कहना है कि आउटडोर का मोटर थोड़ी देर चल रही है, सिर्फ 10 से 20 सेकंड तक ही, और बाद में आउटडोर की मोटर भी ऑफ हो जा रही है। देखते हैं इसके अंदर कुछ एरर है कि नहीं है और इसको रिपेयर करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले पावर सप्लाई ऑन करते हैं। अभी हमने पावर सप्लाई ऑन कर दिया है। देख सकते हैं मोटर भी स्टार्ट हो चुकी है इंडोर की। और यहाँ पर एक ग्रीन कलर की एलईडी है, वो ऑन है अभी, ऑपरेशन वाली लाइट। थोड़ी देर वेट करते हैं क्योंकि 3 मिनट जैसा टाइम लगेगा कंप्रेसर ऑन होने में, तब जाके पहले मोटर स्टार्ट होगी। तो अभी हमारी मोटर स्टार्ट हो चुकी है और अभी ये मोटर ऑफ हो गई है अभी। और हमारा अभी कंप्रेसर इसके अंदर स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो साइड पे भी यही प्रॉब्लम थी जो प्रॉब्लम यहाँ पर आ रही है। अभी आप देख सकते हैं तो यहाँ पर अभी कोई एरर अभी शो नहीं कर रही है। फिर भी हम एक बार रिमोट से चेक करेंगे क्योंकि यहाँ पर होता है क्या कि इसके अंदर जब कोई भी प्रॉब्लम आ जाती है तो इसके अंदर एरर जनरेट तो हो ही जा रही है। तो अभी हम एरर एक बार चेक करेंगे कि इसके अंदर एरर क्या आ रही है। तो इसके लिए आपको ये जो कैंसिल वाला बटन है उसको आपको 5 से 6 सेकंड के लिए लॉन्ग प्रेस करना है। तब क्या होगा, यहाँ पर जो 22 डिग्री टेम्परेचर दिखा रहा है वहाँ पर 00 आ जाएंगे। बाद में वापस से आपको कैंसिल का बटन धीरे धीरे दबाना है, जिसके अंदर एरर जो भी एरर होगी उसके अंदर इसके अंदर से बीप का साउंड आएगा, लॉन्ग बीप आएगी। तो देखते हैं इसके अंदर क्या एरर है। वापस से देखो मोटर रिस्टार्ट हुई है और वापस से बंद हो चुकी है। तो बार बार ऐसे ही अटेम्प्ट करता है और कंप्रेसर स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो ये U4 है, उसमें डबल बीप आ रही है, मतलब U वाले कोड में कोई भी एरर इसके अंदर हो सकती है। आपको लॉन्ग बीप भी चेक करना है। तो U2 में लॉन्ग बीप आ रही है, आप देख सकते हो U2 एरर कोड इसके अंदर शो कर रहा है। आगे भी देखते हैं कोई और दूसरी एरर है या नहीं है।
तो इसके अंदर U2 एरर है। तो एरर कोड में चेक करते हैं कि U2 एरर किस चीज़ का है। तो ये इसका एरर कोड है, उसके अंदर आप देख सकते हो डाइकिन का ऐप के अंदर से हमने ये एरर कोड निकाला हुआ है, जिसमें लिखा हुआ है कि U2 एरर है वो इन्वर्टर सर्किट का DC वोल्टेज शॉर्टेज का एरर है। मतलब DC वोल्टेज के रिलेटेड इसके अंदर कुछ भी प्रॉब्लम होगी जिसके वजह से ये एरर शो कर रहा है। तो अभी देखते हैं इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है और चेक करते हैं। तो अभी मैं आपको DC वोल्टेज चेक करा रहा हूँ। तो यहाँ से हमने ग्राउंड ले लिया है और यहाँ पर इसका DC लिंक बना हुआ है। तो यहाँ हम पहले चेक करते हैं। तो यहाँ पर 379 वोल्टेज आ रहे हैं और यही वोल्टेज एक DC लिंक के ज़रिए ये ऑपरेशनल एम्पलीफायर लगी है उसकी 5 नंबर पिन पे आते हैं। वहाँ पर डिवाइडर के हिसाब से 8.38 वोल्टेज आ रहे हैं। तो बाकी और सर्किट के जैसा इसके अंदर DC लिंक नहीं बना हुआ है, इसके अंदर थोड़ा अलग से DC लिंक बनाया हुआ है, जिसके अंदर इसने लगाया हुआ है एक ऑपरेशनल एम्पलीफायर। तो सबसे पहले आपको मैं इसका DC लिंक एक्सप्लेन करता हूँ एक डायग्राम के ज़रिए कि इसके अंदर कैसे DC लिंक बनाया है और MCU को कैसे मालूम पड़ता है कि इसके अंदर वोल्टेज प्रॉपर आ रहे हैं या नहीं आ रहे। तो डायग्राम के ज़रिए अब इसका मैंने एक डायग्राम बनाया हुआ है, तो उसके ज़रिए आपको इसका ये DC लिंक एक्सप्लेन करता हूँ और क्या प्रॉब्लम है और फिर हम प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करेंगे। तो अभी पावर सप्लाई ऑफ कर देते हैं और ये PCB बोर्ड साइड में करके मैं आपको एक डायग्राम के ज़रिए आपको थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये इसका एक डायग्राम है DC लिंक का। तो कैसे ये वर्क करता है ये PCB में, वो मैं आपको ये वीडियो में एक्सप्लेन करने वाला हूँ। और हमारा जो U2 एरर है वो भी DC वोल्टेज का एरर है। तो देखते हैं, पहले मैं आपको इसको एक्सप्लेन करता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर है 370 वोल्टेज होने चाहिए। कितने यहाँ पर मेंशन किया हुआ है टेस्ट पॉइंट में 370 वोल्टेज, हमारे पास 379 वोल्टेज समथिंग आ रहे थे, मतलब DC वोल्टेज प्रॉपर बन रहे। अभी आगे क्या सर्किट बनी है, कैसे वर्किंग है उसका, वो मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। 300 वोल्ट है वो 330 किलो ओम्स की 2 रजिस्टर लगी हुई है और एक ग्राउंड से लगी हुई है, वो लगी है 15 किलो ओम्स की। तो यहाँ पर एक वोल्टेज डिवाइडर बनते हैं और 370 वोल्टेज के हिसाब से यहाँ पर वोल्टेज होने चाहिए ये 5 नंबर पिन पे। अभी और एक यहाँ पे रजिस्टर लगी है 100 ओम्स की, यहाँ पर वोल्टेज डिवाइडर बनेंगे और उसके बाद एक 100 ओम्स के रजिस्टर के बाद ये जो IC लगी हुई है, IC जो लगी हुई है उसकी 5 नंबर पिन पे उसको कनेक्ट किया हुआ है। 5 नंबर पिन पे इसका जो डिवाइडर वोल्टेज होंगे वो बनने वाले 8.22 वोल्टेज, 8.22 वोल्टेज यहाँ पर बनेंगे DC वोल्टेज, जो ये DC लिंक के ज़रिए यहाँ पर हमें मिलने वाला है। अभी यहाँ पर लगी हुई एक ऑपरेशनल एम्पलीफायर, ये 5 नंबर पिन है हमारी, ये नॉन इन्वर्टिंग पिन है और 6 नंबर पिन पे यहाँ पर एक वोल्टेज डिवाइडर बनाया हुआ है। तो देखते हैं यहाँ पर कैसे बनाया हुआ है। तो यहाँ पर एक वोल्टेज डिवाइडर है, यहाँ पर लगी है 1.13 किलो ओम्स की एक रजिस्टर 15 वोल्ट से, यहाँ से आप देख सकते हो एक 1.13 वोल्टेज 1.13 किलो ओम्स की एक रजिस्टर लगी हुई है और एक लगी हुई है यहाँ से, एक ग्राउंड है, ये पूरा ग्राउंड है, ग्राउंड से यहाँ पर एक लगी हुई है 1 किलो ओम्स की रजिस्टर। तो यहाँ पर वोल्टेज डिवाइडर हमारा बना हुआ है 15 वोल्ट से। हम अगर इसका वोल्टेज डिवाइड करेंगे तो वोल्टेज डिवाइडर फॉर्मूला के हिसाब से यहाँ पर बनने चाहिए 7.04 वोल्टेज। तो अगर यहाँ पर 370 वोल्टेज है तो इसका वोल्टेज डिवाइडर बनेगा 8.2 वोल्टेज और यहाँ पर बनने वाले हैं 7.04 वोल्टेज। तो अभी ये नॉन इन्वर्टिंग पिन है, ये 5 नंबर, वहाँ पर 8.2 वोल्टेज है और यहाँ पर है 7 पॉइंट। इसका मतलब है कि नॉन इन्वर्टिंग पिन अभी हाई है। तो ऑपरेशनल एम्पलीफायर है तो जो VCC है वो आउट करेगा। सिंपल ही है कि यहाँ पर जो इन्वर्टिंग से जब नॉन इन्वर्टिंग पिन हाई रहती है तो क्या होता है कि जो VCC पे जो भी सप्लाई होगी,
जो हमने वीसीसी दिया, तो हमने कितना 15 वोल्ट दिया, तो 7 नंबर पिन उसकी आउटपुट पिन है, वो क्या करेगी, वीसीसी आउट कर देगी। अगर 6 नंबर पिन हाई हो जाएगी 5 नंबर पिन से, मतलब इन्वर्टिंग पिन हाई हो जाएगी, तो वो कंडीशन में वो ग्राउंड आउट करेगी। अभी हमारा 370 वोल्टेज है, तो उसके हिसाब से अगर ये डीसी लिंक के सारे रजिस्टर सही हुए तो उसका मतलब ये पिन हाई होगी मेरी 5 नंबर पिन, और यहाँ पर 7 नंबर पिन पे आउट होने चाहिए 15 वोल्ट। ठीक है, तो आगे देखते हैं आगे सर्किट क्या बना हुआ है। तो यहाँ पर लगा हुआ एक ऑटो कपलर की 1 नंबर पिन है वो कनेक्ट है डायरेक्ट 15 वोल्ट से, और 2 नंबर पिन कनेक्ट है एक 6.8 किलो ओम्स के रजिस्टर के साथ 7 नंबर पिन पे। अभी यहाँ पर जब ये 5 नंबर पिन हाई रहेगी वो कंडीशन में 7 नंबर पिन पे पॉजिटिव वोल्टेज आउट करेंगे। तो अगर 1 नंबर पिन पे पॉजिटिव है, 2 नंबर पर भी पॉजिटिव होंगे, तो उसका मतलब ये कंडीशन में ये ऑटो कपलर एक्टिव नहीं होगा, इसकी एलईडी ग्लो नहीं करेगी, क्योंकि उसको 2 नंबर पे पिन पे क्या चाहिए, ग्राउंड चाहिए। और ग्राउंड कब मिलेगा, जब 6 नंबर पिन हाई होगी, तभी ये ऑपरेशनल एम्पलीफायर ग्राउंड आउट करेगा और ये ऑटो कपलर ऑन होगा। अभी हमारे पास यहाँ पर 370 वोल्टेज है, यहाँ पर 8 वोल्टेज है, तो ये पिन हाई है तो ये पॉजिटिव आउट करेगा, और वो कंडीशन में ये ऑटो कपलर एक्टिव नहीं होगा। अब जब ये ऑटो कपलर एक्टिव नहीं है, तो सामने के साइड हम चेक करते हैं, तो ये उसकी 3 नंबर पिन है, वहाँ पर कनेक्ट है डायरेक्ट ग्राउंड से, और इसकी 4 नंबर पिन है वो जा रही है एमसीयू की कौन सी नंबर पिन पे जा रही है, 26 नंबर पिन पे जा रही है डायरेक्ट। अभी जब ये ऑटो कपलर ऑन नहीं होगा, वो कंडीशन में यहाँ पर 5 वोल्ट से 10 किलो ओम्स की एक रजिस्टर लगाई है, पुल अप रजिस्टर लगाई हुई है, ताकि जब ये ऑटो कपलर ऑन नहीं होगा, एक्टिव नहीं होगा, वो कंडीशन में यहाँ पर जो एमसीयू की 26 नंबर की पिन है वहाँ पर कितने पुल अप वोल्टेज चाहिए, 5 वोल्टेज। तो ये ऑटो कपलर जब ऑफ हो रहेगा, एक्टिव नहीं होगा, वो कंडीशन में यहाँ पर पुल अप किया हुआ है 5 वोल्टेज से। तो यहाँ पर जब डीसी लिंक ओके होगी तब ये ऑटो कपलर ऑफ रहेगा, तब तक इसको हाई रखेगी एमसीयू की 26 नंबर की पिन को ये पुल अप रजिस्टर के जरिए। यहाँ पर 5 वोल्टेज मिलते रहेंगे, उसका मतलब है कि ये डीसी लिंक के वोल्टेज सही है। जब यहाँ पर वोल्टेज कम होंगे, ये डीसी लिंक पे यहाँ पर जो 5 नंबर पिन है वहाँ पर वोल्टेज इससे जब कम हो जाएंगे, तो क्या होगा, यहाँ पर से ग्राउंड आउट करेगा, और वो कंडीशन में ये ऑटो कपलर एक्टिव हो जाएगा। जैसे ये ऑटो कपलर एक्टिव होगा, तो यहाँ से इसकी 3 नंबर पिन पे जो ग्राउंड है, वो ग्राउंड 4 नंबर पिन के जरिए एमसीयू की 26 नंबर पिन पे वो सप्लाई दे देगा। तो वो कंडीशन में लो कहलाएगा, और ये वो केस में एरर आ सकता है। तो हमें अभी ये चेक करना है कि उसकी जो ये 26 नंबर की पिन है वहाँ पर 5 वोल्टेज होने चाहिए। अभी हमारा U2 एरर आ रहा है, वो एक डीसी वोल्टेज का एरर है, डीसी वोल्टेज शॉर्टेज का एरर है। तो मतलब एमसीयू को ये पता चल रहा है कि यहाँ पर उसको वोल्टेज नहीं मिल रहे। अगर ये पिन हाई नहीं रहेगी तो U2 का एरर दे सकता है। थोड़ी देर मतलब वोल्टेज और रिले ऑन रहेगी उसकी पावर सप्लाई, और बाद में वो ऑफ कर देगा, क्योंकि यहाँ पर इसको वोल्टेज नहीं मिलने से। तो हमारी ए वाले पीसीबी में यही प्रॉब्लम आ रही है कि कंप्रेसर स्टार्ट होने से पहले जब मोटर स्टार्ट होती है तो 10 सेकंड तक ही मोटर स्टार्ट रहती है, और बाद में मोटर ऑफ हो जाती है। तो देखते हैं हमारी पीसीबी बोर्ड में ये जो यहाँ पर हमारा ये जो टेस्ट पॉइंट है, ये पुल अप 5 वोल्ट एमसीयू पिन नंबर 26, वहाँ पर 5 वोल्टेज आ रहे या नहीं आ रहे। और यहाँ पर भी हम चेक करेंगे 5 नंबर पिन पे तो 8 वोल्टेज ऑलरेडी थे, 7 नंबर पिन पर भी चेक करेंगे, क्योंकि अगर ए पिन पे ये डिवाइडर वोल्टेज के हिसाब से अगर ये इससे ज़्यादा हो गए तो भी आउट नहीं करे, ग्राउंड आउट कर देगा, और वो कंडीशन में भी ये ऑटो कपलर ऑन हो जाएगा और ये ग्राउंड आउट करेगा, तो वो भी वो प्रॉब्लम हो सकता है। तो देखते हैं ये सारे टेस्ट पॉइंट हमारे हैं, उसके हिसाब से हमारी पीसीबी बोर्ड में वोल्टेज सारे ओके है या नहीं है। तो ये जो डायग्राम बनाया हमने वो हिसाब से सारे के सारे इसके अंदर वोल्टेज चेक करेंगे और देखेंगे कि प्रॉब्लम कहाँ से आ रही है। तो पावर सप्लाई ऑन करेंगे हम पीसीबी पे, और हम इसको चेक करते हैं वोल्टेज सारे। तो अभी हम ये पीसीबी बोर्ड में पहले मैं आपको कैसे ये सर्किट बनी हुई है
वो पहले एक एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो मल्टीमीटर को हम कंटिन्यूटी मोड पे लगाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर एक 300 वोल्टेज, जो 370 वोल्टेज बनने वाले, वो यहाँ से हमारे पास एक और ये दो रजिस्टर लगी हुई है। उसके बाद डायरेक्ट आ रहा है हमारी ये पिन नंबर 5 पे, सॉरी, उसके बाद एक रजिस्टर लगी थी हमारी 100 ओम्स की, एक रजिस्टर लगी हुई थी, तो वो लगी हुई है हमारी यहाँ पर लगी हुई है। उसके बाद ये डायरेक्ट आ रहा है हमारे पिन नंबर 5 पे, ठीक है। साथों साथ यहाँ पर ये 6 नंबर पिन है, वहाँ पे एक वोल्टेज डिवाइडर बना हुआ है। उसके लिए यहाँ पर एक लगी है ग्राउंड से रजिस्टर, 15 वोल्ट से यहाँ पर लगी हुई है, और यहाँ पर लगी हुई है एक ग्राउंड से, ये वाली ग्राउंड से लगी हुई है। तो ये 2 रजिस्टर यहाँ पर लगी हुई है, ये ग्राउंड से लगी है और ये 15 वोल्ट से लगी है। तो ये वोल्टेज डिवाइडर बना के 6 नंबर पिन पे दे दिया। अब ये 7 नंबर पिन जो आउटपुट है, वहाँ पर एक रजिस्टर लगा है 6.8 किलो ओम्स की, ये वाली, और इसके बाद ये डायरेक्ट कनेक्ट है हमारी 2 नंबर पिन से। यहाँ से ये 2 नंबर पिन पे, 1 नंबर पिन पे डायरेक्ट 15 वोल्ट्स दे दिया है। जो ये आईसी लगी है उसकी वीसीसी डायरेक्ट है, ठीक है। सामने की साइड बात करूँ तो यहाँ पर 1 2 3 नंबर है, यहाँ पर डायरेक्ट ग्राउंड दिया हुआ है। तो ग्राउंड हम चेक करते हैं, यहाँ पर ग्राउंड है, तो यस ये ग्राउंड है। और ये जो 4 नंबर पिन है वो डायरेक्ट हमारी है 26 नंबर पिन पे। तो 26 नंबर पिन हमारी है यहाँ पर, तो ये 4 नंबर पिन जा रही है हमारी 20, तो ये 26 नंबर पिन पे यहाँ पर हमारा एमसीयू की ये वाली पिन पे उसको कनेक्ट किया हुआ है। तो यहाँ पर होने चाहिए पुल अप 5 वोल्ट से, तभी जाके एमसीयू को मालूम पड़ेगा ये पिन हाई है और वो एरर शो नहीं करेगी। तो अभी हम पावर सप्लाई ऑन करेंगे और यहाँ पर डायरेक्ट चेक करेंगे 5 वोल्टेज। तो अभी हमने ऑन कर दिया है पावर सप्लाई, और मल्टीमीटर को हम डीसी रेंज पे चेक करेंगे। अभी इसकी रिले ऑन नहीं हुई है, जब रिले ऑन होगी बाद में यहाँ पर वोल्टेज बनेंगे। अभी हम चेक करते हैं, तो अभी यहाँ पर कितने वोल्टेज है एक बार चेक करेंगे। तो अभी यहाँ पर 2.2 वोल्टेज है। जैसे रिले ऑन होगी यहाँ पर यह कैपेसिटर चार्ज होगा और हमारे ये वोल्टेज यहाँ पर 300 वोल्टेज बनेंगे। तो अभी रिले ऑन हो चुकी है और हम यहाँ पर वोल्टेज चेक करते हैं। तब देख सकते हो अभी 380 वोल्टेज बन रहे हैं, समझ लो 379 वोल्टेज बन रहे हैं। तो यही वोल्टेज हमें चेक करना है हमारी ये पिन नंबर 5 है, वहाँ पे 8.22 वोल्टेज है, तो 8.38 वोल्टेज आ रहे हैं। हमने जो कैलकुलेशन किया था वो 370 वोल्टेज के हिसाब से किया था। तो आप देख सकते हैं हमने ये डीसी 370 वोल्टेज के हिसाब से जब हम कैलकुलेशन करते हैं तो यहाँ पर 5 नंबर पिन पे होने चाहिए 8.22 वोल्टेज, तो उसकी जगह यहाँ पर 8.38 वोल्टेज आ रहे हैं, मतलब थोड़े वोल्टेज ज़्यादा है 370 से, उसके हिसाब से यहाँ पर वोल्टेज थोड़े ज़्यादा बन रहे हैं। तो ये वोल्टेज सही है। अभी हम चेक करते हैं यहाँ पर 6 नंबर पिन पे, तो वहाँ पर 7 वोल्टेज है। तो उसका मतलब ये हमारी इन्वर्टिंग पिन है, नॉन इन्वर्टिंग पिन है हमारी 5 नंबर, वो अभी हाई है। तो इसको यहाँ पर आउट करना चाहिए पॉजिटिव वोल्टेज। तो ये 7 नंबर पिन है, वहाँ पे चेक करते हैं तो 14 वोल्टेज आउट कर रहा है, इसका मतलब आईसी काम कर रहा है और ये आउट पॉजिटिव कर रहा है। अभी हम ये ऑटो कपलर की 1 और 2 नंबर पिन पे चेक करते हैं, वहाँ पर अभी 0 वोल्ट होने चाहिए क्योंकि दोनों तरफ से पॉजिटिव वोल्टेज आ रहे हैं। तो वो कंडीशन में यहाँ पर ठीक है, तो यहाँ पर है अभी 0 वोल्टेज है, मिलीवॉट में है, मतलब ये अभी एक्टिव नहीं हो रहा है। अभी इसकी 3 नंबर पिन हमारी ग्राउंड है और 4 नंबर पिन पुल अप किया हुआ है 5 वोल्टेज से। तो यहाँ पर हम चेक करते हैं, यहाँ पर 5 वोल्टेज होना चाहिए क्योंकि अभी ये ऑफ है हमारा ऑटो कपलर।
तो यहाँ पर आ रहा है 730 मिलीवोल्ट। ये हमारी 26 नंबर की पिन है, वहाँ पे चेक करते हैं तो यहाँ पर भी आपको 737 मिलीवोल्ट यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, जबकि यहाँ पर होने चाहिए हमारे 5 वोल्ट। तो यही रीज़न है कि MCU को 5 वोल्टेज नहीं मिल रहा है, जो हमारे डायग्राम के हिसाब से यहाँ पर 5 वोल्टेज चाहिए। जब ये ऑटो कपलर ऑफ रहेगा वो कंडीशन में यहाँ पर ये पुल अप रजिस्टर के ज़रिए ये 5 वोल्टेज चाहिए हमें, पुल अप 5 वोल्टेज। ठीक है, तो यही प्रॉब्लम है कि ऑटो कपलर ऑन नहीं हो रहा है, फिर भी यहाँ पर ये आउट कर रहा है, ये ग्राउंड आउट कर रहा है, तो इसका मतलब ये ऑटो कपलर ख़राब है। तो हम ये ऑटो कपलर चेंज करेंगे और बाद में देखते हैं कि यहाँ पर 5 वोल्टेज आ रहे नहीं आ रहे। तो पावर सप्लाई हम ऑफ कर देते हैं वापस से। कैपेसिटर डिस्चार्ज कर लेते हैं। अभी ये वाला ऑटो कपलर हम चेंज करेंगे और देखते हैं कि प्रॉब्लम हमारी सॉल्व हो रही है कि नहीं हो रही है। तो इसको पूरा बोर्ड को निकालना पड़ेगा, उसके अंदर काफ़ी सारे वायर्स हैं, तो बोर्ड को पहले हम रिमूव कर देते हैं। तो अभी हमने ये बोर्ड रिमूव कर दिया है और ये वाला ऑटो कपलर है वो हमें निकालना है। डिसऑर्डर तो हो गया है ऑलरेडी। तो अभी हमने ये ऑटो कपलर हमने निकाल दिया है। इसके जगह अभी नया एक ऑटो कपलर लगा देते हैं।
एक नया ऑटो कपलर लिया है, वो लगा देते हैं इसके अंदर। तो ये ऑटो कपलर हमारा लग चुका है नया वाला। इसको अभी कनेक्शन करेंगे वापस से सारे के सारे, और फिर देखते हैं कि अभी हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो अभी हमने ऑटो कपलर चेंज कर दिया है और सारे कनेक्शन भी कर दिए। तो वापस से अभी हम पावर सप्लाई ऑन करेंगे और वोल्टेज चेक करते हैं। तो मल्टीमीटर को यहाँ लगा देते हैं। पावर सप्लाई ऑन कर देते हैं। अभी जब तक रिले ऑन नहीं होगी तब तक यहाँ पर वोल्टेज नहीं बनेंगे। वो कंडीशन में आप देख लीजिए, यहाँ पर कितने 7 वोल्टेज है, तो यहाँ पर वो 0 आउट करेगा, 0 आउट कर रहा है। जैसे रिले ऑन होगी डीसी वोल्टेज बनेंगे और वो कंडीशन में यहाँ पर 15 वोल्ट आ जाएंगे, क्योंकि उसकी ये जो 5 नंबर पिन है वो हाई हो जाएगी। देखिए अभी रिले ऑन हो गई है और यहाँ पर 15 वोल्ट आ गए। अभी यहाँ पर 8 वोल्टेज होने चाहिए, तो 8.3 वोल्टेज है। अभी हम चेक करते हैं वापस से। यहाँ पर ऑटो कपलर की 3 और 4 नंबर पिन, ये 3 नंबर पिन उसकी ग्राउंड है और ये 4 नंबर पे वो वोल्टेज नहीं आ रहे। अभी कितने 4.98 वोल्टेज आ रहे हैं। यही वोल्टेज हमें मिलना चाहिए ये 26 नंबर पिन पे। तो यहाँ पर 5 वोल्टेज आ रहे हैं। तो अभी हमारा जो प्रॉब्लम आ रही थी कि ऑटो कपलर ख़राब होने की वजह से ये जो पुल अप 5 वोल्टेज है वो नहीं मिल रहे थे। तो अभी हमारा ऑटो कपलर चेंज होने से ये वाला ऑटो कपलर हमने चेंज किया, ये वाला ऑटो कपलर, और अभी हमारा ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। तो देखते हैं इसके अंदर दूसरी कोई प्रॉब्लम है कि यही प्रॉब्लम थी जिसकी वजह से हमारा कंप्रेसर नहीं चल रहा था। तो अभी अगर यही प्रॉब्लम था तो हमारा अभी पुल अप 5 वोल्टेज अभी आ रहा है, तो ये अभी हमारा कंप्रेसर ऑन हो जाना चाहिए। तो वेट करते हैं थोड़ी देर और देखते हैं कि अभी ऑन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, या फिर कुछ एरर आ रही है। तो अभी हमारा ये मोटर स्टार्ट हुआ है और देखते हैं कंप्रेसर ऑन हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो कंप्रेसर भी ऑन हो चुका है, कंप्रेसर दिखा देता हूँ मैं। तो ये हमने कंप्रेसर यहाँ पर लगाया हुआ है। तो ये कंप्रेसर कंप्लीट चल रहा है। पहले कंप्रेसर नहीं स्टार्ट हो रहा था और ये मोटर भी 10 सेकंड के लिए ऑन होके तुरंत ऑफ हो रही थी। तो यही प्रॉब्लम था इसके अंदर डीसी वोल्टेज का, जो कि अंदर U2 करके एरर हमारे पीसीबी में आ रहा था।
तो भी हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है और हमारा ये कंप्लीट पीसीबी वर्क कर रहा है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा और वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।